बगैर भूख के खाना जहर हो जाता। तो पहले भूख को कौन तय करेगा? भूख को तय करेगा आपका माइंड और आपकी बॉडी का राइट कनेक्शन एंड वेगस नर्व कि इस समय मेरी मसल्स में इस चीज की कमी है तो मुझे ये चीज का मन कर रहा है। वो चीज की उसके पास मेमोरी है जो तुम्हें बचपन से दी गई थी, भले ही आप जब 2 साल के थे, वो मेमोरी आपकी बॉडी और माइंड में पड़ी है, तो उसको गाइड करने दो ना। अगर आप मेहनत करके 24 घंटे अपने वेट को जैसे तैसे हैंडल किया या किसी मसल को बनाने के लिए अब मैं ये खाऊंगा, ये करूंगा, ये नहीं करूंगा, तो आप तो हर टाइम एक इश्यू तो आपकी क्रिएट ही हो गया। हेल्थ तो बगैर प्रयास की चीज की बात है। प्रयास का मतलब यहाँ ये नहीं कि कुछ भी ना करो, प्रयास का मतलब है एक जोन में रहो और बॉडी एंड माइंड एंड गट ये तीनों आपको जोन देने के लिए तैयार